तो भाई ये आया था गैर और ये और हम लगा नए मॉडल को लगा दो तो अब खोल रहा हूँ भाई। तो यार दोस्तों सभी को राम राम। तो भाई आज हम करने वाला जॉन डियर में स्टेयरिंग चेंज। ये और स्टेयरिंग लगाएंगे भाई, हैंडल तगड़ो वाला देख रो जो एक गैली आया तो और जो यो आया तो ये और लगाएंगे भाई दूसरो। ये नया मॉडल को है, ये वाला आया तो भाई गैल। तो भाई ये आया था गैल और ये वाला हम लगा नए मॉडल को लगा दो तो अब खोल रहा हूँ भाई। खोल दियो भाई। ये वो चैन वाला लगाना तो लगा ले। चैन वाला ना देखा कम मैंने चैन बताइए भाई कौन सा और ठीक है। ये तो नए मॉडल को ही एक गैल आया था और हम था स्टेयरिंग और दिखा दें गैरेज में नया स्टेयरिंग नीरा पड़ा है। ये और ठीक रहेगा तो कमेंट करके बताइए। अभी साइलेंसर हटाऊँ भाई। एक तो यो है कोई चैन वाला दो सामान तो दवा पड़ा है यार। ये और जो बम में और भाई नहीं लगाएंगे भाई, तो वही लगाएंगे तो दवा पड़ा है। बता दो कमेंट करके ये वाला लगाना तो ये वाला भी लगा देंगे। एक वो गुल्ली की वो मत निकालो, वो किलो दे दो वो यो। अरे ना वो भीतर वो झाड़ू ना अरे यो रखो। अरे यो रखो यार भाई, तुम किलो ना दी करो। तो भाई ठोक दियो हथौड़ा पर तोड़ा एक मैं खोल दियो खुल ना रहे होते हो। ले भाई कहा तो पाना दे चला देंगे पावर स्टेयरिंग में ना तो पहले वाले साइड से देख रो मेरे को रूम गिरी सुना रहा है। ठीक तो पर लग जाने के बाद दिखा दो। तो अब कस दियो ये और दूसरा नए और मॉडल को निकाल के रख दियो पुराना वाला। तो भाई वीडियो लाइक शेयर कमेंट करता करो यार। अरे राम जी कस दिया भाई नट नोट सेट कर रहा अच्छी तरह। हो सेट बताइए भाई स्टीयरिंग कैसे लग रहा है। घुमा के दिखाऊं ठीक है भाई आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं एक और नई वीडियो में उम्मीद कर। राम राम। ओके राम राम भाई। उठा ले जा।